काफ़ी समय बाद हमारे पास HP लेज़र M1005 MFP प्रिंटर है और इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये ऑन नहीं हो रहा है। तो ये ऑन नहीं हो रहा है तो इसको हम आज ठीक करने वाले हैं। तो आपका प्रिंटर ऑन नहीं हो रहा है तो आप देख लीजिए इसमें क्या क्या पार्ट ख़राब होता है। अंत तक देखिए, पूरा वीडियो देखिए और आप खुद से ठीक कर सकते हैं इसको। तो बहुत सारा डिमांडेड ये प्रिंटर है, मार्केट में रनिंग में है, बहुत ज़्यादा डिमांड है प्रिंटर का। और इसमें ज़्यादातर से प्रॉब्लम क्या क्या आते हैं वो हम इस वीडियो में बेसिक डिटेल और एडवांस डिटेल भी देखेंगे और इसको ठीक करेंगे, ठीक है। तो अंत तक बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले हम पावर लगा के एक बार चेक करा देते हैं आपको, जिससे कि आपको पता चल जाए कि ये डेड कंडीशन में। ये देखिए कोई भी इंडिकेशन नहीं है यहाँ पे। तो ये 2 वजह से आता है, वो हम देखेंगे किन किन वजह से आता है। पहले हम सप्लाई खोलेंगे इधर से और देखेंगे। तो ये हमारी पावर सप्लाई इधर होता है, तो हम इसको खोलते हैं दोस्तों। पावर सप्लाई को सबसे पहले चेक करेंगे, क्योंकि पावर सप्लाई के प्रॉब्लम की वजह से ज़्यादा प्रॉब्लम आता है। तो इसको आपको यहाँ पेज खोलना है सिंपल, और इस यहाँ पे फ्लैट ड्राइवर की मदद से थोड़ा सा एडजस्ट करना है बाहर की तरफ, और इसको लीवर को थोड़ा ओपन करना है ऊपर ऐसे। उसके बाद ऐसे कवर होता है, ठीक है। इस साइड से ऐसे प्रेस करके अब आसानी से फिर इस साइड में आप देखोगे, ऐसे उठाओगे तो यहाँ पे पॉइंट दिए होते हैं, यहाँ पे ऐसे पॉइंट होते हैं, ठीक है। इनको आपको खोलते हुए निकालना है केयरफुली, ऐसे आसानी से निकल जाता है। इस तरह कवर खोल लेना। ये हमारी पावर सप्लाई है, ये हमारी फ्यूज है। इसमें ये देखिए यहाँ पे फ्यूज होता है, इनके वजह से भी आता है। सबसे पहले हम अपना ये फ्यूज चेक करेंगे पावर सप्लाई का। मल्टीमीटर आपके पास होना चाहिए, 100-150 का मल्टीमीटर भी आता है। तो नॉर्मली बजर मोड पे चेक कर लीजिए, ऐसे बीप कर रहा हो तो फ्यूज को चेक कर लेंगे सबसे पहले। फ्यूज हमारा ठीक है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे एक फ्यूज होता है, अगर पास से दिखाऊँ तो ये देखिए ये फ्यूज होता है, इसके वजह से भी प्रॉब्लम आ जाता है, ठीक है। तो इसको हम चेक करेंगे। अगर यहाँ पे वोल्टेज नहीं आ रहा होगा तो हम इसको चेक करेंगे। पहले पावर में लगाते हैं सीधा डायरेक्ट, ठीक है। देखिए स्पार्क तो कर रहा है बट ऑन नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे 40 वोल्ट DC पे सेट करके यहाँ चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे 24 वोल्ट आ रहा है हमारे मल्टीमीटर में, देखिए 24 वोल्ट आ रहा है। तो हमारा ये सप्लाई तो गुड है, बट हमारे कार्ड में भी, कार्ड के तरफ खोल के देखना होगा, कार्ड हटा के, कि कार्ड हटाने के बाद हमारा इंजन रूटेट करता है या नहीं करता है, ठीक है। तो उसके लिए अभी कस्टमर से आए तो फिर हमारा कार्टेज वगैरह भी सब कुछ ओके। यहाँ पेपर में हम और चेक कर लेंगे, कुछ भी नहीं है, ठीक है। अब लॉजिक कार्ड की वजह से भी नॉट पावरिंग ऑन हो जाता है। तो इस तरह से हमने चेक कर लिया कि बाहर से बिना सप्लाई को खोले तो सप्लाई हमारा गुड है। अब पावर सप्लाई को चेक करते हैं। देखिए ये पावर लॉजिक कार्ड को चेक करते हैं। तो इधर हमारा लॉजिक कार्ड होता है, तो यहाँ पे भी हम फ्लैट ड्राइवर की मदद से इसको आसानी से खोल लेंगे। ये हमारा मेन लॉजिक कार्ड होता है, जिसका मदरबोर्ड बोल सकते हो आप। जैसे कि SMPS हमने चेक कर लिया इसका। अब इसका बीप बजर मोड पे इसका यहाँ से हटा के इसको चेक कर लेते हैं, शॉर्टिंग वगैरह। जैसे कि ये कैपेसिटर वगैरह है, कई बार ये बीप करने लगते हैं। देखिए ये कार्ड शॉर्ट दिखा रहा है। तो अब क्या करते हैं, हम इसको ऑन करके यहाँ पे चेक करते हैं पावर लगा के। देखिए इंजन हमारा मूवमेंट करने लगा दोस्तों। ये देखिए, अगर आप लोग यहाँ से देखेंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ। साइड में एक सेंसर होता है, हम उनको प्रेस करेंगे। देखिए कार्ड हटाने के बाद हमारा प्रिंटर है वो इंजन यहाँ पे वो रोटेट करेगा। देखिए अगर आप आपस में देखोगे तो लाइट जला के दिखाता हूँ, ठीक है। तो पैनल पे लाइट नहीं आ रहा है कार्ड शॉर्ट की वजह से। ये देखिए ये हमारा रोलर घूम रहा है। तो इस तरह से आप डायग्नोस्टिक कर सकते हैं सेल्फ, क्विक एंड इजी, जिससे इस तरह से आपको पता चल गया। और इसका इंजन टेस्ट लेने के लिए 5 बार कवर ओपन बंद करेंगे, ओपन बंद करना 5 बार। हाँ
तो 1 मिनट हम यहीं से ओपन बंद कर लेंगे। तो इसके लिए हम एक वो टूल से लेंगे छोटा सा। तो यहाँ पे एक इसको 5 बार 2 3 4 5 बार ऐसे कवर ओपन बंद करिए। ऐसे इंजन रोटेट करेगा, एक इंजन टेस्ट निकालेगा। ठीक है, अगर इंजन टेस्ट नहीं निकालता है तो फिर हमें ECU से निकालना होगा। इसके लिए हमें खोलना होगा। ये पकड़िए ज़रा, हमें इंजन टेस्ट हम निकाल के चेक करेंगे और कोई पार्ट तो ख़राब नहीं है हमारा। ठीक है, तो हम लॉजिक कार्ड ऑर्डर कर लेंगे, तो उस साथ में और भी सामान हम चेक करके ऑर्डर करेंगे। तो इसको हम खोल लेंगे सामने वाले को ईजीली, यहाँ से लॉक होता है। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, इस लॉक को बाहर प्रेस करेंगे तो ट्रे निकालने के बाद ही हमें एक्टिविटी करना जरूरी है। तो देखिए यहाँ पे एक लॉक होता है, ट्रे निकाल लेंगे सबसे पहले प्रेस करके, और इस साइड पे प्रेस करेंगे तो हमारा ट्रे निकल जाएगा। नहीं तो हमारा ट्रे टूट सकता है। ये देखिए ऐसे निकाल लेंगे। ठीक है, और इनको भी ट्राई करेंगे, बाहर से निकल जाए तो ठीक है। देखिए पूरा प्रिंटर खोलने की ज़रूरत नहीं है आपको। तो इसमें कुछ पॉइंट दिए होते हैं यहाँ पे, अगर यहाँ पॉइंट होते हैं तो आप इजीली सेल्फ टेस्ट ले सकते हैं। तो यहाँ पे कोई ऐसा पॉइंट दिया नहीं है जैसे 10-20 में होता। तो इस केस में हम एक बार और एक सेल्फ डायग्नोस्टिक का तरीका देख लेते हैं। जैसे कि इसमें पावर लगा हुआ है, तो एक बार कवर ओपन बंद करेंगे तो इंजन मूवमेंट करना चाहिए। ठीक है, अगर इंजन मूवमेंट करता है, ये देखिए अभी दोबारा, जैसे कि मैं निकाल के यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। देखिए इस केस में जैसे आप यहाँ से, ये देखिए यहाँ से अब दोबारा कवर ओपन करके ऐसे क्लोज करते हो तो इंजन घूमना चाहिए। इंजन नहीं घूमता है तो आपका लेज़र स्कैनिंग यूनिट ख़राब होता है। घूम गया तो आपका लेज़र स्कैनिंग यूनिट ओके है। ठीक है, तो इसमें इंजन सेल्फ टेस्ट के लिए यहाँ पिन नहीं दिया है। अगर हो सकता है तो हम ट्राई करते हैं पिन का आपका इंजन टेस्ट दिखाने के लिए। तो एक ट्यूज़र मेरा ले आना, ट्यूज़र कहाँ है। तो देखिए यहाँ पे बैक साइड में कुछ पॉइंट दिए होते हैं, इनको शॉर्ट करके हमें चेक करना होता है, 1 और 3 को। ठीक है, तो हमारा इंजन टेस्ट यहाँ से निकल जाता है। तो इसको बहुत केयरफुली हमें परफॉर्म करना होता है। तो ये आप इसको खोल के करेंगे तो आसानी से हो सकता है। तो यहाँ पे हम दिखाते हैं कौन से पॉइंट को शॉर्ट करना है। तो यहाँ पे देखिए कुछ पॉइंट बने हैं, तो हम ट्राई करते हैं निकालने के लिए। एक बार ऐसे आप चेक पकड़ना ऐसे, तो ये पॉइंट होते हैं हमारे, यहाँ पे देख सकते हैं 1 और 3, 1 और 3। फिर देखिए जैसे हम ब्लैंक पेज लेते हैं, तो देखिए ये ब्लैंक पेज है, हमने एक 300 को शॉर्ट किया। ये देखिए, तो कंटिन्यू हमारा स्कैनर ख़राब होने की वजह से कंटिन्यू मुझे लग रहा है कि स्कैनर ख़राब है या क्या है, कंटिन्यू इंजन मूवमेंट कर रहा है। अब दोबारा कवर ओपन करके बंद करके देखेंगे, ये देखिए लेकिन घूम रहा है, लेकिन 1 और 3 से लिया नहीं। फिर दूसरे हम ट्राई करेंगे, 1 और 4 ट्राई करेंगे। तो इनमें ठीक है, तो 1 और 3 हमने ट्राई किया, फिर भी नहीं हुआ। 1 और 4 तो काम कर ही नहीं रहा इसमें। तो इस केस में हमने देखा कि 1 और 3 इसमें काम कर नहीं रहा, तो कंटिन्यू घूम रहा है। रिस्टार्ट कर दे रहा है प्रिंटर को। ठीक है, तो इसमें आप ट्राई मत करें क्योंकि आपका प्रिंटर ख़राब और कुछ पार्ट ख़राब हो सकता है। तो हमने देखा कि इसमें 1 और 3 ट्राई करने पे नहीं आ रहा, तो सिर्फ हमारा इसमें लॉजिक कार्ड ख़राब था और कुछ नहीं। यहाँ पे चेक करेंगे इस पॉइंट पे तो आपको पता चल जाएगा, बीप देगा, तो आप समझ जाना कि आपका लॉजिक कार्ड ही ख़राब है। एक बार होल्ड करना। तो देखिए एक बार और दिखा देता हूँ, चेक करना लॉजिक कार्ड हमने कैसे पता किया बिना खोले कि हमारा लॉजिक कार्ड शॉर्ट की वजह से पावर नॉट पावरिंग ऑन है। ये देखिए यहाँ पे चेक करेंगे, ये कैपेसिटर है यहाँ पे, अगर पास से दिखाएं तो ये देखिए ये कैपेसिटर है
यहाँ से टच करोगे तो आपको बीप देगा, ये देखिए कंटिन्यू। तो इसका मतलब हमारा ये चिप कंट्रोलर ख़राब हो चुका है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब इसमें हम लॉजिक कार्ड को रिप्लेस करके आपको दिखाएंगे कि ये प्रिंटिंग आ रहा है कि नहीं आ रहा है। दूसरा लॉजिक कार्ड लेके आते हैं, फिर उसको लगा के आपको दिखाते हैं कि डिस्प्ले आता है कि नहीं आता है। दोस्तों ये कार्ड और लाया था बट ये चला नहीं, नॉट पावरिंग ऑन था, तो इस केस में हमने रिप्लेस किया बट चला नहीं, तो हमने इसको हटा दिया। तो मिलते हैं दोस्तों लॉजिक कार्ड रिप्लेस करने के बाद। आप इस तरह से डायग्नोस कर सकते हैं। धन्यवाद।